आज मेरा मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, तो मैं मशीन को बंद करके बट्टा को देखता हूँ तो बेरिंग में आपस माल आ रहा था, जिससे बेरिंग टूटने का डर रहता है। तो मैं काफ़ी ज़्यादा डर जाता हूँ और मशीन को खोलने लगता हूँ। फिर वेरियल को अच्छे से सफाई करके बरहम को भी नीचे उतार देता हूँ। जब तक बेरिंग सफाई हो रहा है तो मैं देखता हूँ कि पैनल बोर्ड का बाहर से लेकर के अंदर तक का पूरा तार खराब हो चुका है। फिर मैं पैनल बोर्ड को नीचे उतार कर वायरिंग करते हैं। वायरिंग पूरा होने के बाद मेन उठाता हूँ तो पैनल अच्छे से काम कर रहा था। तब तक मशीन भी सेट हो चुका था। फिर आकाश हीटर का कनेक्शन करने लगता है और मैं चला जाता हूँ सोने। सुबह उठकर देखता हूँ तो मशीन अच्छे से चल रहा था।